खांसी हो रही है और बेतहाशा, अच्छा मैदे की वजह से भी खांसी होती है। सही है। और खांसी बाद लोगों को ऐसी हो रही है कि बलगम आ रहा है सीने पे, लेकिन वो निकल नहीं रहा। आपके घर में ताजा पुदीना मौजूद है, उसके 10 पत्ते ले लें और 4 लौंग, अच्छा, इन्हें 1.25 कप पानी में डाल लें और उबाल लें। कहवा बन गया। 1 कप सुबह 1 कप शाम, 1 कप सुबह 1 कप शाम, 2 या 3 दिन पी लें। अच्छा। सीना भी साफ, गला भी साफ, बलगम वगैरह सब हर चीज वैसे रूटीन में शामिल कर ले, कुछ है या नहीं है, हमें एक वैसे टाइम बहुत रात अच्छी के एक चीज़ टाइम है। पी लिया करें।